आज सुबह जब मैं अपनी छत पे गई अपने गमलों से मिलने तो मैंने देखा, मेरी नज़र इस गमले पे पड़ी और मैंने देखा कि देखिएगा किस तरीके से एलोवेरा के गमले पे कब्जा कर लिया है सदाबहार के पेड़ ने। क्योंकि गर्मी में सदाबहार के पेड़ बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। अगर आपके घर में पहले से ही है तो देखिएगा किस तरीके से पूरे गमले पे सिर्फ सदाबहार का ही कब्जा है। एलोवेरा तो अपनी ग्रोथ भी नहीं कर पा रहा है अच्छे से। देखिएगा ये वाला एलोवेरा तो बिल्कुल बेचारा दब ही गया है। तो आज हम आज़ाद कराएंगे इस गमले में एलोवेरा को सदाबहार से।